तुर्बत समेत जिला केज के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम गर्मा की पहली बारिश हुई, जिसने गर्मी और हब्स की शिद्दत तोड़ दी। बारिश के बाद शहर का मौसम खुशगवार हो गया और शहरियों में खुशी और इत्मीनान की लहर दौड़ गई। शदीद गर्मी और हब्स से परेशान अवाम ने इस बारिश को रहमत करार देते हुए सुख का सांस लिया। मौसलाधार बारिश के बायस कई इलाकों की सड़कों और गलियों में पानी जमा हो गया। ताहम मजमूई तौर पर मौसम की तब्दीली को शहरियों ने खुशाइंद करार दिया। बारिश के बाद हवाओं में ठंडक और फिजा में ताजगी ने शहर के माहौल को पुररौनक बना दिया। शहरियों का कहना है कि पहली बारिश ने गर्मी का जोर तोड़कर राहत पहुंचाई है, जबकि तहसील तंप और मंद में भी घने बादल छाए हुए हैं और इम्कान है कि रात तक वहां भी बारिश बरस सकती है। वॉइस न्यूज़ केज।